He said, in a few days time, कुछ ही दिनों में, some bad men may come to our house. बुरे लोग हमारे घर में आ सकते हैं. If you ever see them killing mummy and daddy, अगर आप देखते हैं कि मम्मी पापा की हत्या करते हुए, they may shoot us with gun. हो सकता है बंदूक से गोली मारे, or they may cut us with a knife. यानी तो अपनी चाकू से हमें काट दें. If you ever see that, ऐसे कभी देखा आपने? Really close your eyes. तुरंत आंखें बंद कर ले. Don't open your eyes and see. आंखें खोल के नहीं देखना. But you will feel something very sharp in your neck. एक नुकीली चीज अपने गर्दन में महसूस करें तो, open your eyes and look at that persecutor. आओ सताने वालों को जो आंखें खोल के देखिए. And say, Jesus loves you. और कहिए कि यीशु आपसे प्रेम करता है. What the mother taught their her little girls. वो माँ ने अपनी बेटी के लिए क्या सिखाई थी? So the whole family, four of them, hold their hands together and they prayed. इन चारों ने हाथ मिलाकर एक साथ प्रार्थना किए. Consecrated themselves to God. अब प्रभु के लिए अलग कर दिए. A week later. एक हफ्ते के बाद. Early one morning. और एक सवेर एक वक्त. Suddenly they heard some loud banging noise on their door. अचानक जो एक बड़े आवाज सुनाई दिया दरवाजे पे खटखटाते हुए. Before they could go and open the door, वो दरवाजा के खोलने से पहले ही, door was kicked open. दरवाजा लात मार के खोला गया. Door hit on the wall. और वो जाके दीवार पे टकराया. Force caused the door to be broken. और वो जो इतनी तेजी से जान गया टूट गया वो. Three hooded men entered into the house. तीन नकाब पहने हुए लोग अंदर आए. First they went to the man. पहला वो पुरुष के पास गए. And they said, "Do you believe that the Muslim God is a true God?" क्या तुम विश्वास करते हो कि मुसलमान परमेश्वर ही सच्चा है? He just kept quiet. वो शांत रहा. And his eyes spoke the answer. मैं उसकी आंखें हम उत्तर दिया. The next moment, the girls who were in the room heard the sound. अगला क्षण में जो है जो कमरे में बेटियां थी वो आवाज सुनी. And they saw a pool of blood flowing towards them. और वहाँ पे जो है खून की नदी बहता हुआ देखा. The father dropped dead. और पिता नीचे गिर पड़ा. Next day he went to their mother. अगला माँ के पास गए वो लोग. Heard again the sound. और वही आवाज सुने. Same question. वही सवाल. And then they heard the sound. आवाज सुना उन्होंने. Not from the gun, but the body falling down on the floor. वो बंदूक से नहीं थी, मगर वो बदन नीचे गिरने वाली आवाज थी. Another pool of blood. एक और खून की नदी. Now they could see shadows coming into their room. अब देख नहीं पाए वो छाव उनके कमरे के पास आ रहा है. The older girl was holding a little sister's hand. और बड़ी लड़की अपनी छोटी बहन की हाथ पकड़ ली. Both of them were shivering. दोनों कांप रहे थे. Hold her hand very tightly. कस के पकड़ ले हाथों को. As the shadow came nearer. जैसे वो छाव उनके नजदीक आने लगा. The older girl remembered what the mother said. वो बड़ी लड़की ने याद करी उनकी माँ ने क्या कहा. So she told her sister. बहन से कही. Close your eyes. आंखें बंद कर लो. Open. खोलना नहीं. Big sister is holding your, akka is holding your hand. दीदी आपके हाथ को पकड़ी हुई है. So the little girl closed her eyes really tight. छोटी बच्ची और कस के आंखें बंद कर ली. And those killers came into the room. हत्या करने वाले उनके कमरे में आए. Older girl felt something very sharp on her neck. वो बड़ी लड़की जो एक नुकीली चीज अपनी गर्दन में महसूस करी. Killer asked the same question. और हत्या करने वाले वही सवाल किया. And at that moment. उस क्षण में. Girl remembered what the mother said. उस लड़की की याद आया माँ ने क्या बोला है. Open her eye. अपनी आंखें खोली. She looked at the killer. और उसको देखने लगी. She said. उसने कही. I forgive you. मैं तुम्हें क्षमा करती हूँ. Jesus loves you. यीशु आपसे प्यार करता है. A sharp knife. और नोकीले चाकू काट दिया. One pull of the knife. एक बार खींचने से. Two girls dropped dead. दोनों बेटी नीचे गिर गई. One whole family of four died. और पूरे परिवार जो चारों का. One entire family remained faithful till the end for the Lord. एक संपूर्ण परिवार उनके अंत तक विश्वास में कायम रहे. This happened very recently, in maybe in the last 2 years. और ये बहुत ही जो है नजदीकी में हुआ था, 2 साल में पहले हुआ होगा. This happened when the IS rose up in Syria and Iraq. और ये तब हुआ कि IS के लोग जो सीरिया और इराक में जो बढ़ने लगे. And I'm sure you may have heard news that ISIS terrorists have now also infiltrated into India. और आपने ये सुना भी होगा ISIS की जो आतंकवाद जो हमारे भारत में भी आ गए हैं. They even came in Bangladesh. बांग्लादेश में भी आ गए हैं. They also came to Malaysia. मलेशिया में भी आ गए हैं. In Indonesia. इंडोनेशिया में भी आ गए हैं. In Pakistan, पाकिस्तान में आ गए हैं. Infiltrating as ordinary people. एक सामान्य लोगों के समान अंदर आते हैं. Even all over Europe. और संपूर्ण यूरोप में भी. Even in the US. अमेरिका में भी.
infiltrated as ordinary looking Muslim people. एक सामान्य मुसलमान के समान अंदर घुसते हैं. Cannot tell the difference. हम अंतर नहीं बता सकते हैं. But when they get their call from their master, जब उनके स्वामी से उन्हें बुलाहट मिलता है, then they will carry out their murderous attitudes and activities. और तब जो हत्या करने वाले विचारों को और कार्यों को आगे बढ़ाते हैं. So now it has come to our border. वो अभी हमारी सीमा में आ चुके हैं. Where is your faith? आपके विश्वास कहाँ हैं? How strong are you? आप कितने बलवंत हैं? Or how weak you are? या आप कितने कमजोर हैं? Are you putting forth your faith? क्या आप अपने विश्वास को आगे बढ़ाते हैं? Still pushing back forth, getting ready. क्या आप अपने आप को आगे धकेल रहे हैं कि तैयार होने के लिए? Are you thinking that such thing will never happen in our country? क्या आप ऐसे सोच रहे हैं कि ऐसे बातें हमारे देश में नहीं होगा? See, that is why God has called us to raise up an army of martyrs. इसी वजह से परमेश्वर ने हमें बुलाया है कि एक शहीदों को सेना को तैयार करें. They are not just weaklings. वे सब कमजोर लोग नहीं हैं. But warriors. मगर योद्धा हैं. Brave warriors like Shadrach, Meshach, Abednego. और ऐसे प्रार्थना की योद्धा जो शत्रक और मेशक और अबेदनगो के समान हैं. They will say with great boldness. और बड़े साहस के साथ खड़े होंगे. They are bold like a lion. और सिंह के समान बहुत साहस होंगे. Unwavering trust in God's ability to protect them. प्रभु पर ऐसे भरोसा करेंगे कभी वो लहराती नहीं कि वो सुरक्षा कर सकते हैं. Turn your Bibles with me now to the book of Acts chapter 7. आइए जो प्रेरित काम पुस्तक उसके सातवें अध्याय खोल लें. I would like you to look at one very interesting character. मैं चाहता हूं कि एक दिलचस्प चरित्र को देखें. There you will read about the disciple Stephen. वहां पे जो चेला स्टीफनुस के बारे में पढ़ सकते हैं. Now who is Stephen? अब स्टीफनुस कौन है? He is not a great man of God. ये महान परमेश्वर का पुरुष नहीं है. Not a great evangelist. सुसमाचारक नहीं है. Great prophet. भविष्यवक्ता नहीं है. Not a great apostle. प्रेरित नहीं है. Not a senior pastor. वरिष्ठ पासवान नहीं है. He doesn't have any titles. बड़े नाम नहीं है उसका. Rather, Acts chapter 6 tells us. प्रेरित काम चौथा अध्याय कहता है. पांचवे पद में इज जस्ट एन ऑर्डिनरी डीकन. ये सामान्य कलीसिया की प्राचीन है. इज जस्ट वन ऑफ सेवन डीकन्स इन द अर्ली चर्च इन जेरुसलम. शुरुआती कलीसिया जो यरूशलेम में था उसमें सात प्राचीनों में से एक था. एंड एज अ डीकन व्हाट ही इज सपोज्ड टू डू. एक प्राचीन होने के नाते क्या करना चाहिए उसे? वॉश ऑल द पॉट्स एंड पैंस. और वो कपड़े तो धोए. क्लीन द चर्च. कलीसिया को साफ करें. अरेंज ऑल द चेयर्स फॉर द बिलीवर्स टू सिट. कुर्सियों को लगाएं वो विश्वासी बैठने के लिए. And wait on others as they come to the church. और दूसरों के लिए इंतजार करें जैसे कलीसिया में लोग आते हैं. Serve them. उनकी सेवा करें. That is a deacon. और यही जो प्राचीन है. Stephen was like that. स्टीफनुस वैसा ही था. Now look at verse 8 in chapter 6. छठे अध्याय का आठवां पद देखिए. Now from verse 5 to verse 8. पांच से लेके आठवें पद तक. We do not know what is that period of time. हम नहीं जानते उसके समय क्या था. It must be a certainly a long time. और हो सकता है थोड़े लंबे समय तक ही होंगे. Because in verse 5 it says. क्योंकि पांचवें पद में कहता है. Stephen was called to be a deacon because he was full of faith and full of the Holy Spirit. और जो स्टीफनुस के एक प्राचीन के रूप में इसलिए बुलाया गया कि आत्मा में परिपूर्ण था, विश्वास में परिपूर्ण था. Now I want you to underline that in your Bible. मैं चाहता हूं उन चीजों को अपने बाइबल में नियुक्त कर लें. You should underline the word Stephen. वहां पे स्टीफनुस उस नाम को आप लकीर लगा लें. And you should also underline a man full of faith and of the Holy Spirit. और वहां पे भी आप लकीर लगा लें जो कहता कि विश्वास और पवित्र आत्मा में संपूर्ण था, परिपूर्ण था. Because this tells us about Stephen's spirituality. क्योंकि ये जो है स्टीफनुस की आत्मिकता के बारे में बताता है. He's not an ordinary believer. एक सामान्य विश्वासी नहीं है. He's not just a man of faith. वो सिर्फ विश्वास का पुरुष नहीं है. Now, when you read the Bible, you must read it very carefully, word by word. जब आप बाइबल पढ़ते हैं, तो शब्द से शब्द आपको ध्यान से पढ़ना है. It says Stephen was a man full of faith. वहाँ पे लिखा गया है स्टीफनुस जो विश्वास से भरपूर था. To say someone is full of faith is different from saying someone who is of faith. और जो एक व्यक्ति जो है विश्वास में भरपूर रहना या एक विश्वास की व्यक्ति कहना बहुत ही अंतर है. And then look at the next part. अगले भाग को देखिए. Says he was a man full of the Holy Spirit. और ये ऐसा पुरुष जो तो आत्मा में परिपूर्ण था. It does not say he was filled with the Holy Spirit. ऐसा नहीं कह गया कि आत्मा में भरा हुआ है. He was full of the Holy Spirit. वहां पे लिखा गया आत्मा में परिपूर्ण था. Now this is something very remarkable about Stephen.
ये स्तिफनुस के बारे में बहुत ही ध्यान देने वाली बात है. Such detail is not given concerning the other six deacons. और बाकी छह प्राचीनों के बारे में ऐसी विवरण नहीं दिया गया है. This is Stephen's background. और ये स्तिफनुस की पृष्ठभूमि है. Stephen was not just a deacon in a small church. और स्टीफनुस एक छोटी कलीसिया की सिर्फ प्राचीन ही नहीं था. In fact, that church was not small. हकीकत में कलीसिया छोटा नहीं था. It was a big church of 8,000 members. वह इतनी बड़ी कलीसिया जहां पर 8,000 लोग थे. But look at Stephen. मगर स्टीफनुस को देखिए. Full of faith. विश्वास में भरपूर. Full of power. सामर्थ्य से भरपूर. And God used him greatly in signs and wonders. परमेश्वर बड़े बड़े चिन्ह और चमत्कार में इस्तेमाल किया उसे. Many people like to be used by God in doing great signs and wonders. कई लोग चाहते हैं कि प्रभु ने इस्तेमाल करें चिन्ह और चमत्कार करने के लिए. Do you have that desire? क्या आपके पास चाहत है? Yes or no? हाँ या ना? How many of you? कितने लोग के पास है? If you have that desire, अगर आपके पास वो चाहत है, there is one qualification that you need. आपके लिए एक योग्यता जरूरत है. What is the qualification? वो क्या योग्यता क्या है? Look at the first part of verse 6, verse 8. आठवें पद का पहली भाग देखिए. Stephen was full of faith and of power. स्टीफन उस अनुग्रह और सामर्थ्य से परिपूर्ण होकर. That is the qualification. यही उनकी निपुणता है. So you must be full of faith. आपको विश्वास में भरपूर होना है. Full of the Holy Spirit. पवित्र आत्मा की सामर्थ्य में भरपूर होना है. So in order to have that, ऐसे होने के लिए आपको अन्य भाषा में जो प्रतिदिन बहुत देर तक प्रार्थना करना है. At least 1 hour every day. कम से कम हर दिन एक घंटा. Consistently without breaks. और बिना रुके लगातार. If you can spend more than 1 hour, that's very good. अगर एक घंटे से ज्यादा व्यतीत कर सकते हो बहुत अच्छा है. But minimum 1 hour. मगर कम से कम एक घंटा. But you can break it up half an hour in the morning, half an hour in the evening. मगर आप जो आधा घंटा सवेरे आधा घंटा रात को कर सकते हैं. You add it up, it's 1 hour. अगर जोड़ लेंगे तो एक घंटा. Every day you do that. प्रतिदिन जब करेंगे. Day by day you will feel your spirit becoming stronger and stronger. हर दिन आप महसूस करते जाएंगे आपकी आत्मा बलवंत होते जा रहा है. And you will feel that your faith is increasing. आप महसूस करेंगे विश्वास बढ़ता हुआ. And your spiritual sensitivity is increasing. और आत्मिक जो परख जो है आप बढ़ता हुआ देखेंगे. Your spiritual eyes are getting sharper. और आत्मिक आंखें जो है बहुत ही तेज होता जाएगा. And when you pray for the sick people, और जब बीमारों के लिए प्रार्थना करेंगे. No doubt will come into your heart. कोई भी शक नहीं आएगा आपके हृदय में. Unbelief comes. कोई भी अंधविश्वास नहीं आएगा. And you will command with faith for miracles to take place. और चमत्कार होने के लिए बड़े आदेश देंगे विश्वास से. So this was what happened in Stephen's life. और यही स्टीफन उसके जिंदगी में हुआ. Now as this was happening, और जैसे ये हो रहा था, Stephen's ministry was increasing. स्टीफन की सेवा बढ़ रहा था. As it is increasing, जैसे वो बढ़ रहा था, you know the established church will always be envious. और स्थापित किए कलीसिया के लिए जो है वीरशा होता है. And verses 9 and 10 tells us persecution began for Stephen. और 9:10 पे कहता है कि स्टीफनुस के लिए सताव शुरू हो गया. Why the established church felt threatened. और स्थापित किए गए कलीसिया जो है धमकाया गया. Church leadership felt threatened. और कलीसिया के अगुए डर महसूस किए. Not only in those days, even today this is happening. सिर्फ उन दिनों में नहीं आज भी ऐसे होता है. So they wanted to trap Stephen. अब स्टीफनुस को फंसाना चाहें. Want to cause him to fall. एक को गिराने के लिए. They want to smear his name. उसके नाम को बिगाड़ना चाह रहे थे. So, what to do? क्या करना भी? Verse 11, 12 and 13 tells us. 11 और 12 13वां पद कहता है. False witnesses. झूठी गवाही. And they fabricated them against Stephen. और वो स्टीफन उसके विरोध में बनाया गया था. And he was brought to the authorities. वो अधिकारों के सामने लाया गया. Now I want to tell you one thing. एक चीज मैं अब बताना चाहता हूँ. Whatever I'm saying now. अब जो कुछ मैं कह रहा हूँ. Will happen in your life. आपके जीवन में भी हो सकता है. So you better pay attention right now. इसलिए अभी ध्यान से इसे सुनिए. You want to follow exactly what happens there and what Stephen did so that you can apply this in your life. जो कुछ स्टीफन ने किया है उसे ध्यान से सुने वो अपने जीवन में लागू कर सकें. See, even this happened to the Lord Jesus Christ. और ये प्रभु यीशु मसीह के लिए भी हुआ है. Matthew chapter 26. मत्ती 26 अध्याय.
Verse 59, verse 60 says. 59 और 60 पद कहता है. False witnesses were set up against the Lord Jesus. प्रभु यीशु मसीह के विरोध में झूठी गवाहियां बनी गई. Even he was being framed. और उसको भी जो है फंसाया गया. Because they cannot find any charges to accuse him of. क्योंकि जो उनमें कोई दोष भी नहीं पता कर सकते हैं उसके पे दोष लगाने के लिए. So they had to set up false witnesses. इसीलिए उनके विरोध में झूठी गवाही बनाया गया. Liars who came and spoke lies. झूठ लोग आके झूठ बोलने लगे. So this happened to Stephen. ये स्टीफनुस को भी हुआ. And this also happens today. और आज भी ऐसे होता है. Now in the midst of all this that's happening. और ये सब जो हो रहा था. Now look at verse 15. 15 पद को देखिए. And all that sat in the council, looking steadfastly on him, saw his face as it had been the face of an angel. तब सब लोगों ने जो सभा में बैठे थे उसकी ओर ताक कर उसका मुकड़ा स्वर्गदूत का सा देखा. Please take a careful note of this scripture. ध्यानपूर्वक इस वचन को ध्यान दीजिए. What exactly does it say? क्या सही तरीके से बताता है? As they looked at Stephen's face. जब उन्हें स्टीफन उसकी चेहरा को देखा. Face change. चेहरा बदल गया. No more Stephen's face. अभी स्टीफन उसका चेहरा नहीं. They saw a glorious face of an angel before Stephen's face. और जो एक महिमापूर्ण स्वर्गदूत की चेहरा स्टीफन उसके सामने देखे. How does this happen? ये कैसे हुआ? About 15 years ago. 15 साल पहले. Been to the northeastern part of Tibet to do ministry. और तिब्बत के उत्तर पूर्व में मैं गया था. So we went to one particular monastery. और एक नियुक्त जो है बौद्ध मठ में गया. We distributed tracts to all the monks in the monastery. पर्ची जो है सारे वहाँ पे बौद्ध भिक्षुओं को हमने बांटने लगे. So wherever there were no monks. जहाँ पे भी वो भिक्षु लोग नहीं थे. We left a track in their rooms. और उनके कमरे में उस पर्ची को छोड़ के आ गए. So we were very happy that we had done the Lord's work in the whole village. हम बहुत खुश थे कि हम पूरे गांव में प्रभु के सेवा हमने किया है. And the following day we were to leave the town and come back. अगला दिन जब शहर छोड़ के हमें नीचे आना था. That evening as we were in the hotel room. जब उस शाम के वक्त उस होटल के कमरे में थे. Came a knock on our room. हमारे दरवाजे पे कटखटाट हुआ. When I opened the door. जब दरवाजा खोला. There were two Tibetan men standing there. और वहाँ पे दो तिब्बती के लोग खड़े थे. They asked me one question. उन्होंने एक सवाल पूछा. Did you went to the monastery this morning? इस सवेरे बौद्ध मठ में आप गए थे क्या? I said yes. मैंने बोला हाँ. So come to the police station. अभी पुलिस थाने आ जाओ. So I asked why. मैंने पूछा क्यों? She said, come to the police station. मैंने कहा थाने पे आओ. So I asked them another question. मैंने दूसरा सवाल पूछा. Is it wrong and sinful to go and visit a monastery? क्या ये मठ में जाना क्या गलत है या गैर कानूनी है? They didn't answer anything. उन्होंने कुछ जवाब नहीं दिया. Come to the police station. तुम थाने में आ जाओ. So we went to the police station. हम थाने में गए. And I was waiting there, sitting in the room. और कमरे में बैठ के इंतजार कर रहा था. Half an hour later. आधा घंटे के बाद. 6 foot tall Tibetan police inspector came in. 6 foot लंबे जो है एक पुलिस इंस्पेक्टर आया. He was big looking man. देखने में बड़ा लगता था. So he served us coffee. उन्होंने कॉफी दी हमें. And some little snacks. थोड़ा पकवान दिए. Very kind hearted police officer. और दयालु एक पुलिस ऑफिसर था. After drinking coffee and eating all the snacks. और कॉफी पीने के बाद ये सब खाने के बाद. Inspector looked at me and asked. और इंस्पेक्टर ने मुझे देख के पूछा. कैसे सर, हाउ डू यू फाइंड अवर टाउन? आपको ये शहर कैसे लगा? इट्स ए वेरी नाइस प्लेस. मैंने बोला अच्छा जगह है. सो वेयर डिड यू गो? आप कहाँ गए थे? आई वेंट हियर, आई वेंट देयर. मैं इधर उधर गया था. मैं बोला आई अवॉइडेड सेइंग अबाउट द मोनास्ट्री. और मैंने जो मठ के बारे में बताना छोड़ दिया था. सो आई नेम एवरी प्लेस दैट आई वेंट. हर नाम दिया उनको जहाँ मैं गया था. ओह दैट्स वेरी नाइस. ये अच्छा है. डिड यू गो टू दिस मोनास्ट्री? आपने क्या इस मठ में गए थे? आई वॉज ट्राइंग टू सर्च फॉर एन आंसर. मैं एक जवाब के लिए ढूंढ रहा था. And I said, yeah, oh, that monastery. मैंने कहा हाँ वो उस मठ में. Ah yes, when I went there. हाँ मैं वहाँ गया था. So he asked me, how does the monastery look like? उन्होंने पूछा वो मठ कैसे लगता है? Oh very nice. बहुत अच्छा है. So then he asked me a question. उन्होंने एक सवाल पूछा. Did you do there? वहाँ आपने क्या किया? I asked him what to do in a monastery. मैंने पूछा मठ में क्या करेंगे? Just look around. घूम के देख रहे थे. Did you do anything else? और कुछ किया क्या आपने? Yes, I said. मैंने कहा हाँ. What? क्या? Took pictures. तस्वीरों को लिया. Really? सच में? Where's your camera? आपके कैमरा कहाँ है? You know,
When the police officer came to our room. आप जानते हैं जब कमरे में वो पुलिस ऑफिसर आए थे. Also told me, bring your camera with you. उन्होंने कहा कि अपने कैमरा को भी लेके आए. This was the olden day camera. ये पुराने दिन की कैमरा है. Where we use film. जिसमें फिल्म डाल देते हैं. Not like today's camera. आज के जमाने के समान नहीं. Digital camera. डिजिटल कैमरा है. Digital camera, no escape. डिजिटल कैमरा से आप बच नहीं सकते हैं. Olden cameras easy to escape. आप पुराने जमाने के कैमरे में बच सकते हैं. When I took the camera from my bag, जब मैं अपने थैले से कैमरा को निकाला, somehow in my heart the Holy Spirit gave me the thought. अचानक पवित्र आत्मा ने मेरे दिल में एक विचार दिया. Open the camera and expose the film. और जो खोल के उस फिल्म को दिखा दो. Once the film is exposed, जब वो फिल्म खोल देते हैं, then it's all destroyed. वो सब विनाश हो जाता है. Just as my hand is inside the bag. जैसे मेरे तैले के अंदर वो हाथ था. Quickly open, quickly close. और तुरंत खोल के तुरंत बंद कर दिया. And then I took the camera out. कैमरा बाहर निकाला. I kept it in the pocket. जेब में रखा. And the inspector asked me. इंस्पेक्टर ने मुझसे पूछा. Okay, where is your camera? आपके कैमरा कहाँ है? I said, sir, this is the camera. मैंने बोला यही है कैमरा. So he looked. उसने निकाल के देखने लगा. Not like today's digital camera. आज के डिजिटल कैमरा जैसा नहीं है. You can see everything inside. आप अंदर सब चीज देख सकते हैं. So, he took the film out. उसने उसकी फिल्म बाहर निकाला. Rolled the film and took it out. वो सारा फिल्म बाहर निकाल दिया. I was thinking. मैं सोचने लगा. ये मुटल. You fool. ये तो मूर्ख. It's already exposed. वो पहले से तो खुल गया है. Even if you develop it. अगर उसे भी फिर से डेवलप करोगे. You will see nothing. उसमें कुछ देख नहीं पाओगे. Anyway, he went on questioning me. आगे और सवाल किया. And he asked me. मुझे पूछा. Did you give out any tracts in the monastery? क्या उस मठ में कुछ पर्ची आपने बांटा है? I was about to ask him a question. मैं उसे सवाल करने वाला था. What do you mean tracts? आपका मतलब क्या पर्ची का? What is tracts? पर्ची क्या है? As I was about to say, जब मैं बोलने ही वाला था, another police officer came. एक और पुलिस अफसर आया. Two big bundles of all the tracts that I distributed. और दो बंडल की जो है जो भी ट्रैक्स वहाँ बांटा था वो ले आया. एंजल टीवी का दार्जिलिंग एवं सिक्किम का प्रिय दर्शक वृन्द, अब तपाईले आफ्नो भेटी कालिम्पोङ जीसस मिनिस्ट्रीज कार्यालयमा पठाउनको निम्ति हाम्रा दार्जिलिङ अनि सिक्किमका प्रतिनिधिहरूलाई बुझाउन सक्नुहुन्छ. हाम्रो दार्जिलिङको प्रतिनिधि हुनुहुन्छ पास्टर सरोज रोङ्गो, ठेगाना AJC बोस रोड, सर्किट हाउस, दार्जिलिङ 734101, पश्चिम बङ्गाल. सम्पर्क नम्बर 9851025098, 9564371338. सिक्किमको निम्ति श्रीमती छोडेन लेप्चा मार्फत सुरेश छेत्री, छोजाङ भुटिया बिल्डिङ, आरिथाङ, आरिथाङ स्कुल छेउ, गान्तोक, सिक्किम 737101. सम्पर्क नम्बर 7797888563. तपाईँले आफ्नो चेक और डिमान्ड ड्राफ्ट जीजस मिनिस्ट्रीज नाम गरेर पठाउन सक्नुहुन्छ. हाम्रो कार्यालयको ठेगाना यस प्रकार छ: जीजस मिनिस्ट्रीज, प्रेमताम रोड, मिस्टर कटेज, पोस्ट अफिस, कालिम्पोङ 734301. अधिक जानकारीको निम्ति सम्पर्क गर्नुहोस् 03552255052. हाम्रो इमेल आइडी छ jmkpg@jesusministries.org. If you are blessed by this program, please send your testimonies and feedbacks to Angel TV, Villivakkam, Chennai 600049, Tamil Nadu, India. Our email ID is programs.hindi@angeltv.org. अगर आप इस कार्यक्रम से आशीषित हैं, तो अपनी गवाही और विचार हमें इस पते पर भेजिए. Angel TV, Villivakkam, Chennai 600049, Tamil Nadu, भारत. हमारा ईमेल आईडी है programs.hindi@angeltv.org.